जाएंगे और हम सिर्फ वीडियो चैट न्यूज कैसे पढ़ेंगे, ब्राउजिंग और ऑनलाइन शॉपिंग बोल कैसे करेंगे नानू? एक मिनट, ये लैपटॉप नहीं टाइपराइटर है। इट्स नॉट द सेम। हमारे टाइम में यही था। अच्छा नानू, आपके टाइम पे पार्ले जी कैसा था? जीनियस बदल रहा है। पार्ले जी आज के डिजिटल जीनियस के लिए। सॉरी शानू, मैंने तुझ पे बेकार का डाउट किया।